ये आप देख सकते हैं कि ड्रम जो है स्प्रिंग के नीचे से टूटा हुआ है। इसके टूटने की वजूहात और इस वीडियो में मुकम्मल इसका फिटिंग का तरीकाकार बताया है। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। मेरा नाम है नैयर और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिक मैन 324। ये स्पिनर ड्रायर मशीन है। ये जो ड्रम है इसका टूटा हुआ है। इसके आप देख सकते हैं कि ये स्प्रिंग के नीचे से आपको वादिया नज़र आ रहा है कि ये टूटा हुआ है। तो इसके रिप्लेस करने का तरीकाकार मैं मुकम्मल आपको बताऊंगा। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है ताकि आपको पता चले कि ये टूटता क्यों है और इसके फिट करने का प्रॉपर तरीकाकार क्या है। तो ये इसके पेच लगे होते हैं इसके टॉप पे। तो इन पेचों को सबसे पहले आपने खोल लेना है। ये मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। मैंने पेच खोल दिए हैं और ये जो कब्जा लगा हुआ है आगे इसका ढक्कन है, टॉप है, इसको भी खोल लेना है। इसको खोलने के बाद नीचे कनेक्शन भी इसके हटा देने हैं, वो भी मैंने खोल दिए हैं। तो आप देख सकते हैं कि गत्ते फंसे हुए हैं और ये नट लगे हुए हैं। इन नटों को खोल के हम पूरे जो है ड्रम को अभी बाहर निकाल के आपको दिखाएंगे। ये देखें, ये इसका बैलेंस जो है आपने बाद में भी देखना है। इस साइड से भी दो नट खोलने हैं और उस साइड से भी दो नट को खोल के मैंने इसको अलग कर दिया है। ये आपको बैर नज़र आ रहा है। अभी मैं जो है छानना इसको अलग करूँगा छानने को। ये देखें अंदर जुराब फंसी हुई है। जब इस तरह जुराब वगैरह जो कोई कपड़ा वगैरह फंस जाता है तो ये टूट जाता है। और गत्ते जब ज़्यादा टाइट देते हैं तब भी ये टूट जाता है। और इसके नट जो हैं पतरी के साथ जो लगे होते हैं वो ढीले हों तब भी ये टूट जाता है। ये जो छानना है इसका अंदर बैलेंस भी ठीक ना हो तब भी ये टूट जाता है। तो ये थी जो इसके टूटने की वजूहात हैं। और मैं इसको अब खोलने का तरीका आपको बताता हूँ। ये मैं इसलिए तोड़ रहा हूँ कि ये ड्रम तो पहले टूटा हुआ है तो इसके साथ खोलना आसान हो जाएगा। जो मैंने टी राड लगाया हुआ है ताकि इसको पकड़ने में आसानी हो जाए, इसलिए मैं इसको जो प्लास्टिक वाला ड्रम है उसको तोड़ रहा हूँ ताकि आसानी के साथ इसको पकड़ सकें। और ये जो टी राड है ये 13 नंबर का टी राड है। ये ऊपर 13 नंबर का काबला होता है। उसके बाद मोटर के जो हैं सबसे पहले मोटर के नट खोलने हैं। ये जंग लगा हुआ था इसलिए मैंने ऊपर इसको एल दिया है। एल देकर कुछ देर छोड़ा है। नीचे आप रेंच के साथ पकड़ के या ग्रिप प्लास के साथ पकड़ के इस नटों पे ज़ोर लगा के खोल सकते हैं। इसके अलावा अगर आप खोलेंगे तो ये स्प्रिंग जो है ख़राब हो सकता है। तो इस तरह नट खोलने के बाद इसको सीधा किया है और इसमें जो है पानी डाल दिया है। तो आधे घंटे तक पानी को अंदर रोक के रखा है ताकि ये पानी अंदर चला जाए और ये जंग जो है थोड़ी नरम हो जाए। अब इसमें मैंने पिछली वीडियो में आपको दिखाया था कि 2.5 इंच का जो कील है, स्टील का कील, वो मैं काट कर इसके अंदर रखता हूँ। उसके बाद ये 15 का काबला है। ये ऊपर नट मैंने ऐसे लगाया हुआ है, इसकी इधर कोई ज़रूरत नहीं है। तो 15 के काबला इसको इधर लगा देना है, अंदर स्टील का कील लगा के। उसके बाद ये 15 की टी राड से ये काबले को घुमाना है और इधर एक बंदे को पकड़ाना है। तो पकड़ेंगे तो ये ऊपर मैं घुमाऊँगा तो ये आसानी के साथ खोल जाएगा। स्टील का कील रखने का ये फ़ायदा होता है कि ये ऊपर वाला जो काबला है इसको ज़्यादा नीचे तक जाने की ज़रूरत नहीं होती। बस स्टील के कील के साथ ये टच होता है और ये जोर लगाने के साथ खोल जाता है। तो ये आप देख सकते हैं कि एक बंदे ने नीचे पकड़ा हुआ है और एक टी राड को घुमा रहा है। तो इस तरह ये अलग हो जाएगा। तो इस तरह मैंने इसको खोल दिया और प्रॉपर इसकी फिटिंग जो है वो मैं आगे चल कर आपको दिखाता हूँ कि पतरियों का और इसका बैलेंस कैसे फिट करना है, इसका लेवल कैसे देखना है। तो ये स्टील का कील इसलिए लगाते हैं कि काबला जल्दी नीचे पहुँच सके और ये अलग हो सके। तो उसके बाद ये ड्रम को मैंने तोड़ के ये अंदर नट लगे हुए हैं। नट खोलने का तरीका कार ये है कि जिधर आप रेंच देख सकते हैं, रेंच मैंने डाला हुआ है और उसके साथ मैं रेंच को पकड़ के इसके मैंने नट खोले हैं। तो इस तरह नट खोलने का तरीका कार है। हाथ से पकड़ेंगे तो ये अंदर स्प्रिंग घूमेगा और ये ख़राब हो जाएगा। तो ये मैंने इधर भी तोड़ दिया था इसको, ये भी मैं अलग कर देता हूँ। इस पतरी की हमें ज़रूरत पड़ेगी। ये जो पतरी है ये प्लास्टिक वाले ड्रम के साथ लगेगी। तो इसलिए ये दोनों पतरियाँ मैं इस पहले पुराने टप से अलग कर रहा हूँ। और इसको मैं आपको लेवल करने का भी तरीका बताऊंगा कि इसको किस तरह एडजस्ट करते हैं। ये इस तरह इसके दो काबले एक साइड पे लगा लेने हैं और इस पतरी को ज़्यादा टाइट नहीं करना। भी दूसरी पतरी लगा के मैं आपको बताता हूँ कि इसका लेवल किस तरह हमने एडजस्ट करना है ताकि ये जो ड्रम है हमारी मर्ज़ी के मुताबिक एडजस्ट हो सके। तो इस तरह ये दूसरी पतरी भी मैं लगा के आपको दिखाता हूँ। इनके नटों को जो है अभी पूरा पूरा टाइट कर देना है और ऊपर जो पतरी आपको बची हुई नज़र आ रही है इसके साथ इसकी पमैश कर लेनी है, दोनों तरफ से एक जैसी हो। तो ये मैं पहले रख के चेक करूँगा कि ड्रम हमारा ऊपर है या नीचे है। तो ये आप देख सकते हैं कि ड्रम जो है अभी नीचे है। तो इसको मैं ऊपर उठाने के लिए इसकी पतरियों की दोबारा सेटिंग करूँगा। ये जो पतरी मैंने नीचे रखी थी इसको मैं अब ऊपर कर दूँगा, फुल पे कर दूँगा। तो इस तरह हमारा जो ये ड्रम है ये ऊपर उठ जाएगा। और जब हम उसका टॉप लगाएंगे, ढक्कन लगाएंगे तो ये थोड़ा ऊपर होगा तो आसानी के साथ उसके अंदर से कपड़ा ड्रम के अंदर नहीं जाएगा प्लास्टिक वाले ड्रम से।
तो इस तरह अब इनको अच्छी तरह टाइट कर देना है। ये जो है ये 10 का नट होता है। तो इस तरह अब मैंने इसको रख दिया है और इस तरह मैं ऊपर भी देख रहा हूँ और साइडों पे भी इसका मैंने बैलेंस चेक कर दिया है। और ये जो नया ड्रम है इसमें सुराख कर लेने हैं। सुराख इस हिसाब से करने हैं कि जो काबला है स्प्रिंग का वो लूज़ ना हो, थोड़ा उसको टाइट करके लगना चाहिए, ताकि हम इसको थोड़ा टाइट करके लगाएंगे। और ऊपर इसके अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या लगाना है। इस तरह हाथ के साथ घुमाने से ये टाइट हो रहे हैं। बिल्कुल सुराख खुला नहीं करना ताकि ये स्प्रिंग जो हैं वो लूज़ ना हों। तो इस तरह कैंची के साथ मैंने थोड़ा घुमा के या किसी नोकदार चीज़ के साथ घुमा के इस काबले के मुताबिक सुराख को मैंने एडजस्ट कर लिया है। तो इस तरह मैंने इनको टाइट करने के बाद अब ये जो आपको नज़र आ रहे हैं काबले, 3 काबले निकले हुए हैं, ये स्प्रिंग के हैं। तो इस पे मैं समात बाउंड लगाऊंगा, नीचे तीनों काबलों पे समात बाउंड लगा के मैं दिखाऊंगा। और उसके बाद ऊपर जो है इस पर भी मैंने एक वाशर रख दिया समात बाउंड लगा के, और दूसरे पे भी मैं लगा लेता हूँ। और तीनों पे हम समात बाउंड लगा के अच्छी तरह गुलाई के साथ समात बाउंड लगाना है। उसके बाद ऊपर 3 वाशरें रखनी है इसके। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक, और चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाइएगा, ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे और आपके नॉलेज में इजाफ़ा हो। ये मेरी कोशिश होती है कि हर नए सीखने वाले हर बिगिनर के हिसाब के मुताबिक मैं वीडियो बनाऊं, ताकि उनको किसी किस्म की कोई दुश्वारी ना पैदा हो। इस तरह फिर इन नट्टों को टाइट कर लेना है। तीनों नट जो हैं एक जैसे टाइट कर लेने हैं। और अगर चाहें तो ऊपर और भी समात बाउंड लगा सकते हैं, क्योंकि ये नमी के साथ और पानी के साथ काबला ख़राब नहीं होता अगर समात बाउंड होगा तो। इस तरह ये रख के चारों साइडों से इसका लेवल कर लेना है। उससे पहले ये मोटर जो है इसके ऊपर जंग लगा हुआ था, थोड़ा मुश्किल से खुला है इसका छाड़ना। मैंने मोटर को चला के ऊपर एक माल लगाया है, ताकि ये जो छाड़ना है आराम के साथ फिट हो सके। उसके बाद मोटर को मैंने रख दिया और मोटर के जो तीनों नट हैं वो मैं अब टाइट कर दूंगा। और उसके बाद मैं आपको प्रॉपर इसको चला के भी दिखाऊंगा और इसका लेवल भी करके दिखाऊंगा। अब ये 13 का काबला है, इसको दोबारा हम टाइट कर देते हैं। और इस तरह ऊपर वाला जो इसका टॉप है वो भी अभी फिट कर देना है। इसको मैंने फिट कर दिया है और अब इसका मैं लेवल कर लेना है। उसके बाद मैं ऊपर वाला ढक्कन लगा के आपको चला के दिखा रहा हूँ। तो ये बिल्कुल ज़बरदस्त चल रही है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।